甘い。صدق الله العلي العظيم.
सैर घाट घाट की उस दम गुलाम ने आबे रवाबी बन फौजे शाह ने फौजे खुदा को नहर से नसीब है फौजे खुदा को नहर से दूरी नसीब है शैबो करीब है तस्बीह फातिमा सलावत मोहम्मद व आले मोहम्मद तूने तो देखे होंगे उतरे इस जमीन पर अर्श चांद यहाँ पर खैरात रोशनी की ले लीजियो यहाँ से ऐ चांद इस जमीन पर रखियो हमेशा ठंडक सोते जो है यहाँ पर जहरा के हैं ये प्यारे तस्लीमों सलसबीलों कौसर के हैं ये मालिक मारे गए जो प्यासे इस नहर के किनारे से ज़ैनब के दोनों प्यारे मुस्लिम के दोनों
बाजू कटे यहीं पर अप्पा से बावफा के इसने वहा न पाया पानी बिला न पाए ऐ जान पानी पिलाने ला किया जब ही हुर्मलाने तीरे सितम लगा के ऐ जान इस बन में एक बच्ची बाबा को ढूंढती थी बिखरे जब सर बुरी दलाशे ऐ जान बाजू बंधे यहीं पर पहले पहल हरम के इस सरजमी से निकले सज्जाद सर झुकाए ऐ जान शहजादे जिनाहे मालिक है करबला का किसकी मजाल आए जब तक न वो बुलाए पहुंचे हैं करबला में जो लोग सिबत जाफर ऐ काश फिर मुकद्दर उनको ये दिल दिखाए जैसा कि हमने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है तमाम प्रोग्राम्स में जो हमारे छोटे बच्चे और यंगस्टर्स हैं उनकी कंट्रीब्यूशन हर मजलिस में हर मिलाद में हर तकरीब में शामिल हो उसी हवाले से हमारी दो छोटी बच्चियों ने कुछ छोटी सी स्पीच तैयार की हैं आज की मुनासबत से सबसे पहले मैं रिक्वेस्ट करूँगा मीरब से कि वो अपनी स्पीच प्रेजेंट करें बर मोहम्मद वाल मोहम्मद सलावा بار دیگر صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحیم بیبی فاطمه سلام الله علیها is the only daughter of Holy Prophet sallallahu alayhi wa sallam. Her mother's name is Bibi Khadija rahmatullah, the first wife of Prophet sallallahu alayhi wa sallam. Bibi Fatima sallallahu alayhi wa sallam is the wife of Imam Ali alayhi salam and mother of Imam Hassan, Imam Hussein alayhi salam, the chiefs of the youth of heaven. Bibi Zainab sallallahu alayha, Bibi Umm Kulthum sallallahu alayha, and Hajjat Mohsin.
All the other nine Imams are from her family, and she is among the 505 mentioned in Hadith Qissa, tradition of cloak about their infallibility. Her titles are Zahra and Sayyidun Nisa, Chief of Women. She was born on 20 Jamadiya Sani, and she is the best example and role model for all women. Holy Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam said, Fatima Salamullah Alaiha is a part of me. Whoever makes her happy makes me happy, and whoever troubles her troubles me. After the death of Holy Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, people disobeyed his rule and advices. They neglected the explicit announcement of Imam Ali alayhi salam, successor to Muhammad. People came to Bibi Fatima's house to forcefully take oaths from Imam Ali alayhi salam. When she denied from behind the door, they pushed the door such that it fell on her. The child in her womb died because of this outrageous incident. Further to which Holy Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam gifted was a serb. All such events made her weak day by day, and she passed away each in either in 75 days or 90 days after the death of her father, Holy Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, on 13 Jamadiya al-Awwal or 3 Jamadiya Sani. On the sad occasion of her martyrdom anniversary, I wish to extend my condolences to Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Imam Zamana Alayhi Salam, the Alibayt Alayhi Salam, and to all Mu'mineen Mu'minat Salawat. The next speech is from Laiba. Par Muhammad wal Muhammad bulandar salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Salam alaikum. Today we have gathered here to commemorate the martyrdom anniversary of the Lady of Light, Rose of Allah, our beloved Prophet Muhammad's daughter, the wife of Imam Ali, the mother of Imam Hassan al-Hussein, Sayyida Fatima al-Zahra, salamun alayha, salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. It is quoted in the book Al-Ihtijaj of Shaykh al-Tabrizi from his forefathers, that when Sayyidah Zahra was informed that the first caliph had confiscated Fadr, she put on her veil and cloak and was accompanied by some servants and women of the Banu Hashim, came to the masjid, facing the caliph and the Muslims who were present, recited a powerful sermon. Sayyidah Zahra's way of walking was similar to that of the Prophet. When she entered the masjid, the first caliph was seated with a group of muhajirin, ansar, and a curtain was put up for her and she sat behind it. She started her speech by saying, "Praise be to Allah for his bounties upon us, and thanks be to him for all that he inspired, and commended is his name for all the bounties that he bestowed upon us from his own self without us even asking for it. I bear witness that there is no other deity, meaning worthy of worship, except Allah. He is unique and unparalleled." And she goes on praising Allah subhanahu wa ta'ala in many beautiful ways, until she says, "And I bear witness that my father Muhammad is his slave and his messenger, while Allah the Almighty chose him and selected him before bestowing prophethood upon him. A pledge had been taken from you in advance by Allah, and there is among you his remembrance, and that is the Quran. It is a book of complete truthfulness and a bright light.
O people, know that I am Fatima and my father was Muhammad. I say, and I will repeat this again and again, and I do not utter any falsehood. Indeed, an apostle from among yourselves has come to you. If you look and understand, you will find that this apostle is my father, and not the father of any of your women. He is the brother of Ali, and not the brother of any of your men. And how fortunate is the one who is related to him. Thus, when Allah the Almighty exalted his prophet from this perishable world towards the abode of his prophet and his chosen ones, the thorns of hypocrisy became manifest in you. Now, these very people have taken the reins of authority into their own hands, and Satan has raised his head from the place of his concealment, inviting you towards evil. Then you started to snatch the rights of others and entered the spring that did not belong to you. And you did all of this when not much time had passed since the passing of the Prophet, and the wound of his death was still deep in our hearts. What has happened to you? Where are you wandering when the Book of Allah is amongst you? You hastened to take the reins of Caliphate into your own hands. Now you presume that we don't have any inheritance from the Prophet. Indeed, it is as bright as the sun that I am the daughter of the Prophet of Allah. O Muslims, is it befitting that I am deprived of my inheritance? O son of Abu Quhafa, it is contained in the glorious Quran that one should inherit from their father, while in your opinion, I should not inherit from my father. Indeed, you have come with an unusual thing attributed upon Allah and His Prophet. Allah says, and Sulaiman inherited from Dawood. And in regard to the life of Prophet Zakaria, he says, so grant me from yourself an heir who shall inherit from me and inherit from the family of Yaqub. You are more cognizant of understanding the general and particular verses of Allah than my father and Ali? Then take it, Fatak, until we meet on the Day of Judgment, where Allah will be the best judge. Then Sayyidina Fatima turns toward the Ansar and says, O group of valorous men, the aides of the nation, the helpers of Islam, what is this slackness that you display in regard to me, while you are witnessing the oppression being meted upon me, but you still lie in a deep sleep? His loss is great, and the crack that has appeared in Islam is severe, and the division is immense. Unity has been shattered. The earth is engulfed into darkness due to his concealment. The sun and the moon are eclipsed, and the stars have scattered away. Hopes have broken, mountains have crumbled, the family of the Prophet has been lost, and their sanctity has been dishonored after his death. So take it, Fatak, and fasten it firmly, for it is weak and feeble, while its shame and disgrace will always remain upon you. The sign of the rage of the Supreme Allah has been cast upon it, and it will be an everlasting disgrace upon you, and it will lead you to the fire of Allah, which will engulf your heart. I would like to end with a hadith of Imam Ja'far Sadiq. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. In which he says that make your kids memorize the sermon of Fatak. From this we can realize how important it is to know what happened with Bibi Fatima and what she took a stand for. So. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bare digar salawat Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad خلیفہ جائیں اور ایک سورہ فاتحہ سے تمام مرحوم و مرحومات بالخصوص ہماری کمیونٹی میں سے جس کے بھی رشتے دار ہیں شیخ علی
فوت ہوئے ہیں ان کو یاد فرما لیں اور تمام شہداء اور حاضرین کے تمام مرحوم کی وعتقنا صنع الفلك الدوار في مقادير تبرجه وشعشع ضياء الشمس بنور تأججه وصل اللهم على الدليل إليك في الليل الأليل والماسك من أسبابك بحبل الشرف الأطول والناصر الحسب في ذروة الكاهر الأعبل والثابت القدم على زحاليفها في الزمن الأول حبيبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى الإمام الأشرف على المولى الأوصل مولانا ومقتدانا وهادينا بالحق أمير المؤمنين علي بن أبي طالب اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى المظلومة المخدومة المقهورة سيدة النساء العالمين فاطمة بنت محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لا سيما على بقية الله في الأرضين وحجته على الخلائق أجمعين الإمام إثنى عشر الهادي المنتظر اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد وهو اصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد عزیزان ایمان مومن مومنات میرے دوستو اور بھائیوں اور بچوں السلام علیکم آپ کی خدمت میں تعزیت پیش کرتا ہوں یہ ایام فاطمیہ تاریخ اسلام کے ایسے مصائب کو اپنے اوراق پر لکھے ہوئے ہیں کہ جس کو پورا پڑھنے کی انسان میں ہمت نہیں ہے بغیر آنسو بہائے
اور یقیناً یہ ایام فاطمیہ اسی طرح حق رکھتے ہیں کہ جس طرح عاشور میں گریہ کیا جائے ان پہ گریہ ہو, اور اسی پرسے کو, اسی تعزیت کو ہم بارگاہ رسول خدا میں, بارگاہ امیر المومنین میں, جوانان جنت کے سردار امام حسن حسین کی بارگاہ میں, تمام اماموں کی بارگاہ میں, بالخصوص ہمارے زمانے کے امام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ پروردگارا مصائب سیدہ کے واسطے سے امام کے ظہور میں تاخیر فرما. اللہ نے ایمان, اس سے پہلے ایام فاطمیہ کی کچھ مجالس میں جب میں نے ریمائنڈ کیا, دیکھا, ریکال کیا, تو ہم نے جناب سیدہ کی زندگی کا جائزہ لیا. جناب سیدہ کے خطبے کو تفصیلی پڑھا اور اس حق کا جو شہزادی مطالبہ کر رہی تھی اندازہ لگایا کہ نہ صرف وہ حق فدق تھا بلکہ حق امامت کے لیے بھی شہزادی کھڑی ہوئی تھی, اور اس کے ساتھ ساتھ فضائل و مناقب شہزادی کونین کا جائزہ لیا. آج اسی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم نے اس سے پہلے بھی سورہ کوثر سے اس دلیل کی بنا پر تذکرہ کیا کہ شہزادی کے کتنے فضائل و مناقب ہیں. گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے آج یہ دیکھیں, قرآن مجید کا مختصر چھوٹا سا سورہ, لیکن اپنے دامن میں قیامت تک کی پیشن گوئی سیدوں کی رکھے ہوئے ہیں, اپنے دامن میں قیامت تک آنے والے تمام اماموں کی سند کو سمیٹے ہوئے ہیں, اپنے دامن میں اس حقیقت کو چھپائے ہوئے ہیں کہ جس سے ساری دنیا یہ کوشش کرتی رہی کہ رسول کا کوئی بیٹا نہیں ہے تو ان کی اولاد نہیں ہوں, عام طور سے دیکھا جاتا ہے نا, لیکن تاریخ گواہ ہے نہ صرف امام حسن و حسین کو بلکہ ان کے بعد بھی کئی اماموں کو, کسی نے سکھایا تو نہیں تھا, لوگوں نے خود بخود کہا یا ابن رسول اللہ, اللہ نے لوگوں کے منہ سے کہلوا کے سورہ کوثر کی ترجمانی کر کے بتایا کہ تم نے کہا تھا کہ رسول معاذ اللہ ابتر ہے, کوئی اولاد نہیں ہوگی, ہم قیامت تک کے امامت کو بھی رسول کی نسل میں رکھ کے تمہارے منہ سے یبن رسول اللہ کہلا کے بتا رہے ہیں کہ ہم نے امامت نہ صرف رکھی ہے بلکہ تمہاری سمجھ میں بھی آ گیا ہے کہ یہ اولاد رسول ہے. اور نہ صرف یہ کہ اتنا بڑا مقام کہ اس امامت کے لیے, اس عصمت کے لیے, اس رسول کی نسل کے لیے جو سلسلہ اللہ نے آگے بڑھایا اس میں بھی اتنی باریکی کہ دوسری طرف سے بھی کوئی اور شامل نہ ہو, بیٹا بھی فاطمہ کا ہو, بیٹی بھی فاطمہ کی ہو. آگے سلسلہ بڑھتے ہوئے پانچویں امام تک, بیٹا ہے تو وہی فاطمہ کے بیٹے کا بیٹا ہے, بیٹی ہے تو وہ بھی فاطمہ کی بیٹی, بیٹے کی بیٹی ہے. یعنی امامت کا یہ ثمر اللہ نے پورا کا پورا رسول کی ذریت میں رکھ کے بتایا کہ تم رسول کو ایک طرفہ سمجھ رہے تھے, بیٹا نہیں ہے تو ان کی اولاد نہیں ہے. ہم نے امامت کو بیٹا اور بیٹی دونوں طریقے سے سارے کا سارا مجسم عصمت رسول کی اولاد میں رکھا. صلوات پڑھے محمد والے محمد, صلی اللہ محمد والے محمد. اور اس پورے معاملے میں آج ڈسکس کرتے ہیں کہ دیکھیں ہم ایسے دور میں زندگی بسر کر رہے ہیں جہاں ایکویلٹی کے نام پہ انڈرسٹینڈنگ بدل دی جاتی ہے. ہم جناب سیدہ کی زندگی سے عورتوں کا رول جو اسلام میں ہے, جو مقام ہے, ڈسکس کرتے آگے.
जब इस्मत का इंट्रोडक्शन हो रहा था कायनात में, रसूल की हस्ती से मुकद्दस कोई है जिसके लिए अल्लाह ने कह दिया लौला का लम्मा खलक लिफला, ऐ रसूल अगर आपको खल्क ना करता किसी को ना, कभी ताहा कभी यासीन कभी मुजम्मिल कभी मुदस्सिर, तमाम पैगंबरों का सरदार खातमुल अंबिया, हर एक पर लाजिम है कि रसूल की शरीयत को फॉलो करे, हत्ता कि साहब अंबिया, यानी सील ऑफ प्रॉफिटहुड इस्मत है डेफिनेटली रसूल की उस मकाम पर। लेकिन जब इस्मत का तारुफ करवा रहा था तो अल्लाह ने यह नहीं कहा कि इस चादर के नीचे मेरा रसूल है। रसूल के बाद रसूल के जानशीन जिनकी नस्ल में तमाम इमाम हैं, अमीरुल मोमिनीन मौजूद है, शौहर मौजूद है जनाब फातिमा के, वो वाली जिसके लिए खुद रसूल ने कहा कि या अली अल्लाह ने कुछ फजाइल आपको ऐसे दिए हैं जो मुझे नहीं मिले, फातिमा जैसी जोजा आपको मिली, हसनैन जैसे बेटे, वो अली जिसके लिए खुद रसूल ने कहा कि या अली अगर तमाम जिन आपके फजाइल बयान करें और तमाम इंसान मिलकर लिखना चाहें तब भी फजाइल पूरे नहीं हो सकते, वो अली के फजाइल है। लेकिन उसके बावजूद कुदरत को देखें, अल्लाह ने तारुफ क्या करवाया कि इस चादर के नीचे फातिमा है, फातिमा के बाबा है, फातिमा के बेटे हैं, यानी परवरदिगार उस बात की सनद दे रहा था जो रसूल दरे फातिमा पे आके कहते थे, सलाम हो इस दर पर जो मादने नबुवत और रिसालत है, जो इस्मत का मादन है। अल्लाह ने सनद दी बता के कि इस्मत मुतलका का महवर फातिमा है, इसीलिए हम उस इस्मत को एड्रेस करते हुए बता रहे हैं कि इसमें फातिमा है, फातिमा के बाबा है, फातिमा के शौहर है, फातिमा के बेटे हैं। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद मोहम्मद। नाम थोड़ी और वजाहत करते हुए बच्चों के लिए, इस्मत इसका मुकम्मल ट्रांसलेशन हक अदा नहीं होगा अगर सिर्फ इनफेलिबिलिटी कहा जाए, सिर्फ चेस्टिटी कहा जाए। इस्मत अपने अंदर बहुत बड़ा वसी दामन लिए हुए है। उसकी एक एग्जाम्पल वो आयत है जिसमें कहा जा रहा है इन्नमा युरीदुल्लाहु, कि अल्लाह का इरादा है लियुज़हिबा अन्कुम रिज्स, हर बुराई को दूर रखे अहले बैत की तरफ से, जिस तरह दूर रखने का हक है, इसीलिए मासूम है ना। यानी पीक ऑफ इस्मत की वजह से इन्हें मासूम कहते हैं। इस्मत मासूम का लफ्ज है, जिसके बाद इस्मत है वो मासूम है, तो उस इस्मत की पीक ये मासूमीन है, हमारे 14 मासूमीन है। इनका क्या मकाम है, परवरदिगार क्या कह रहा है कि इन मासूमीन के करीब किसी बुराई को किसी नजासत को आने का गुजर भी नहीं है, यानी इसीलिए बता रहा है कि दुनिया वहां सखीफा में अली जैसा कैसे तलाश कर सकती है, जब यहां अली कह रहा है जानशीन रसूल ऐसा हो कि जो इस्मत रखता हो, जो मासूम हो, ऐसे नहीं हो जो पहले बुतों के सामने झुका करते थे बाद में खुदा को पहचाना। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। मासूम वो है कि जिसने अपनी जिंदगी के आगाज से कभी भी गुनाह, तो दूर की बात है, कोई बुराई उसकी तरफ गुजर नहीं है, और जो मासूम है उसको कहते हैं उसके पास इस्मत है, और इस्मत मुतलका पीक ऑफ इस्मत माने 14 मासूमीन अलैहिस्सलाम के पास है, और अल्लाह ने उसका महवर उसका पीक सेंट्रल पॉइंट एड्रेस करते हुए हमारे शहजादे कौन है बीबी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैहा को बताया। अगर बात यहाँ तक दुरुस्त हो रही है, मैंने बच्चों के साथ कोशिश की है, बड़े मेरे ख्याल से इससे क्लियर होंगे, और अगर क्लियर है तो इससे बेहतर सब मिलकर सलात पढ़े मोहम्मद अलैहा। दुरुस्त है बात यहाँ तक, एक
अल्लाह ने औरतों को इस इस्मत का हामिल और अमानतदार बनाया है, और इसी इस्मत की भी तरह है ना रोल मॉडल लेने के लिए अल्लाह ने इसी इस्मत का अमानतदार हामिल प्रोटेक्टर गार्डियन औरतों को बनाया है। यानी उनकी जिम्मेदारी है कि ये इस्मत पामाल ना हो, किसी भी मर्द के साथ ये नहीं कहा जाएगा कि उसकी इस्मत पामाल हो गई, अनलेस अगर उसके घर के साथ कोई हादसा हो गया, उसकी जोजा ने उसके साथ ख्याल की, तब कहा जाएगा कि उसकी इज्जत खराब हो गई, क्योंकि लॉयल्टी जो इस्मत की अमानतदारी करनी थी वो इस्मत की अमानतदारी नहीं हुई। यानी अल्लाह ने एक अहम मनसब के लिए तमाम ख्वातीन को चुना है कायनात में। सारे रिलीजन्स की स्टडी कर लें, इस्लाम से बेहतर ऐसा कोई मकाम बता दें जहां अल्लाह औरतों जैसी इतनी अहमियत दे के किसी को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रहा हो। इक्वल तो कहना दूर की बात है, परवरदिगार आलम इतना अहम मनसब दे रहा है कि बता रहा है कि फातिमा की मिसाल तुम्हारे पास मौजूद है, तुम ये सोच रहे हो कि इक्वालिटी किस तरह हो। हमने औरतों को तो वो मकाम दिया है कि अगर फातिमा का रोल मॉडल लो तो फातिमा ने हसनैन दुनिया को दिए है जो इस्मत मुतलका का नमूना है। अगर तुम रोल मॉडल होना चाहते हो तो हसनैन की मोहब्बत वाले बच्चों को परवान चढ़ाओ, तो जब भी उन बच्चों की तरफ देखा जाएगा उनकी निस्बत दी जाएगी कि इनकी इस्मत बाकी है तो उनकी माँ की वजह से बाकी है। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। को पढ़ाने के लिए वाकया आपके सामने मौजूद है। जब आए तो उन्होंने क्या देखा था बशारा ख्वाब में, इस तरह जैसे शहजादी हसन और हुसैन को लेके आई है और कह रही है या शेख अल्लिमुमा, ऐ शेख इन्हें पढ़ाओ। यानी दर्स क्या दिया जा रहा है कि वो फातिमा जो उन्होंने रोल मॉडल खवातीन को सिखाया है उसका रोल मॉडल ये है कि अपने बच्चों को इस तरह परवान चढ़ाओ कि उनके दिलों में उनकी परवरिश में इस्मत की मोहब्बत बैठ जाए, और अगर वो इस्मत की मोहब्बत बैठ गई तो फिर उसके बाद बेवफाई नहीं करेंगे। लोगों का इमाम हुसैन से लेके 11वें इमाम तक इमामत के साथ वफादारी न करना ये एक अहम रीजन है जहां परवरिश में उस इस्मत के दर्स की कमी रह गई, और इसीलिए आज हमें तैयारी करना है तो ये तैयारी करना है कि किस तरह हम इसका ख्याल रखें कि इमाम जमाना के साथ हमारी बेवफाई ना हो। ये दर्स कौन दे सकता है, ये किसकी सर पे है जिम्मेदारी, हमारे खवातीन के ऊपर जिम्मेदारी। इसीलिए तो कहा सबसे पहली दर्सगाह मां की गोद है। अनफॉर्चुनेटली हम ऐसे जमाने में जिंदगी बसर कर रहे हैं बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, अपने बच्चों को समझाने के लिए कि जहां इसे ट्विस्ट अराउंड किया जाता है, एक तरफ इक्वालिटी के नाम पे ये प्रमोट किया जाता है कि जो अगर इस्मत की अमानतदारी की जा रही है तो ये जुल्म है, जबकि ये हक है, ये तो उनका रीजन है। अगर हिजाब किया जा रहा है तो ये प्रमोट किया जाता है, ये तो जुल्म है, ऑपरेशन है। और दूसरी तरफ जहां मर्द के साथ कहा है अपनी निगाहें नीची करो, उन्हीं के सामने हर एड चाहे चाय की पत्ती का क्यों ना हो जिसमें कोई जरूरत नहीं है उन्हीं खवातीन को लाया जाता है। क्यों? क्योंकि इसके पीछे जो थिंक टैंकर्स काम कर रहे हैं वही लोग जिनके हाथ में मीडिया है, जो जानते हैं इस्मत का क्या मकाम है, वो चाहते हैं कि ये इस्मत पामाल हो जाए। इसीलिए जहां जरूरत भी नहीं है उनके सामने जो लोग ह्यूमन राइट्स इक्वालिटी की बात कर रहे हैं वो ख्वातीन की अहमियत को इतनी समझते हैं कि उन्हें किसी एडवर्टाइजमेंट और एंटरटेनमेंट के लिए इस्तेमाल किया जाए। लेकिन परवरदिगार ख्वातीन का मकाम वो बता रहा है
कि ये हामिले इस्मत है और रोल मॉडल ले इस्मत मुतलका को, और उसके बाद जब परवान चढ़ाएंगे तो कामयाबी की तरफ इन्हीं की थ्रू जनरेशन चलेंगे। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। कोशिश की है एक एनालिसिस को आपके सामने पेश करने की, उम्मीद है कि मेरा ख्याल से क्लियर हो, लेकिन ये ऐसी टॉपिक है कि इस पे जितना चाहे आप डिस्कस कर सकते हैं, आप खुद इस पे थीसिस कर सकते हैं। यहां तक बात दुरुस्त है तो एक और सवाल पढ़ें सब मिलकर मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। रोल मॉडल शहजादी कौन है? इस्मत मुतलका का महवर। अब यही इस्मत का रोल देख ले इस्लाम की तरवीज में। सबसे पहले तो इस्मत का इंट्रोडक्शन अल्लाह ने दे दिया। अल्लाह ने वहां यह सिलसिला नहीं रखा कि जब रसूल है जिसको मनसब दिया है, जब इमाम है जिसको मनसब दिया है, उसके थ्रू इंट्रोडक्शन दूं। फातिमा तो है चादर के नीचे, चूंकि वो रसूल की बेटी है, चूंकि वो अली की जोजा है। नहीं, बताया कि रोल ये होना चाहिए, अगर फातिमा के चाहने वाले हो तो अपना रोल इस तरह दिखाओ कि तुम अली और रसूल के चाहने वाले औलाद को परवान चढ़ाओ। फिर उसके बाद जब ऐलान किया, कुरान मजीद की आयत आई, ठीक है तुम नहीं मानते, अगर तुम ये कहते हो ईसा अल्लाह के बेटे हैं, माजल्ला ईसा की मिसाल आदम की तरह है, सिर्फ इनके बाप नहीं थे, उनके तो न माँ है न बाप है, लॉजिक क्लियर है। अगर परवरदिगार उन्हें बगैर माँ और बाप के खल्क कर सकता है तो इनके पास तो सिर्फ बाप नहीं है। नहीं माने, हाँ ठीक है मुबाहला करें। क्या करेंगे मुबाहला में? कर्ज करेंगे बच्चों को समझाने के लिए। क्या था मुबाहला? ठीक है कर्ज करेंगे। कर्ज क्या करेंगे कि अगर आप सच्चे हो मैं झूठा हूं तो आप मुझ पे कर्ज करेंगे, भाई झूठे पे अजाब आ जाए और वो खत्म हो जाए। नहीं, अगर मैं सच्चा हूं आप झूठे हैं, इन्हें नसारे नजरान ईसाई क्रिश्चियन, कि अगर वो ये समझते हैं कि वो सच्चे हैं रसूल झूठे हैं तो कर्ज करें कि परवरदिगार इन पे अजाब नाज़िल करें, या अगर रसूल समझते हैं वो सच्चे हैं ये झूठे हैं तो ये इनके लिए दुआ करें परवरदिगार इन पे अजाब नाज़िल करें। अब ये बताएं क्या ये नसारे नजरान जो बार बार डिबेट कर रहे थे रसूल खुदा से, क्या इन्होंने रसूल खुदा को पहले नहीं देखा था? कई दफा तो डिबेट कर रहे थे, जब मुलाकात हुई है इसीलिए तो देखा है। क्या इन्होंने इमाम अली को नहीं देखा था? वाकयात भरे पड़े हैं कि रसूल खुदा मिंबर देते, मिंबर पे खुतबा देते रहते थे, इमाम हुसैन आ जाते थे, इमाम हसन साथ रहते थे हर जगह। क्या इमाम हसन इमाम हुसैन को नहीं देखा? देखा है ना, लाजमी बात है। लेकिन ऐसी क्या बात हो गई कि जब यही लोग मैदान में जमा हुए कर्ज करने के लिए और इन्होंने देखा के रसूल आ रहे हैं और इस तरह आ रहे हैं कि आगे रसूल है और साथ में हसन हुसैन है, पीछे फातिमा है और उनके पीछे अली है। इस्मत का ऐसा नूर है जो इन्होंने पहले कभी नहीं देखा, क्योंकि अली को देखा था रसूल को देखा था लेकिन पंजतन के नूर को एक साथ नहीं देखा था। जो पंजतन का नूर एक साथ आ रहा है, नूरे फातिमा का अंदाजा नहीं था। इसीलिए तो कि नूरे फातिमा जब रसूल और अली और हसन हुसैन के नूर के साथ मिल के आने लगा तो इन्होंने रियलाइज किया कि ये ऐसा इस्मत मुतलका का नूर है कि अगर ये लब हिला के ये कह देंगे कि ये पहाड़ अपनी जगह से इनके हमारे ऊपर गिर जाए तो पूरा हो जाएगा, और उन्होंने मुबाहला कैंसिल कर दिया। पता चला इसीलिए फातिमा को इस्मत मुतलका करके खिताब दे के बताया कि जब ये नूर एक साथ हो जाता है तो नूर खुदा की ऐसी तजल्ली है कि जिसे टुकराना पॉसिबल नहीं है। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद।
में डिस्कस करने जाती है तो वहां दर्श कर देखेंगी अली और फातिमा से। अगर अली ने दौरान नमाज तीर निकाला गया पता नहीं चला तो फातिमा ने अपना खिताब जहरा लगा के बताया कि अगर रसूल ने जो कहा है अगर फातिमा ना होती तो अली का कोई कुफो ना था, उसकी दलील दी है। अगर अली ने अपने जुल्फिकार से हर जंग में इस्लाम की नुसरत की है तो उसी फातिमा ने उस अली की मदद करके हर जंग में नुसरत की। अगर रसूल ने जख्म उठा के पत्थर खा के खून बहा के इस्लाम की तबलीग की है उसी फातिमा ने रसूल के जख्मों को साफ करके इस्लाम की तबलीग की है। इसी तरह और तफसील बहुत है। पॉइंट ये है कि औरतों का मकाम इस्लाम के अलावा किसी और जगह पे इतना नुमाया नहीं है, इसीलिए हमें इसकी स्टडी की जरूरत है ताकि हम जब ये कहा जा रहा हो कि इस इस्मत को बचाने के लिए जवाब हमारे पास मौजूद है। न सिर्फ ये बल्कि जनाब सैयदा का करेज भी है जिसकी कोई मिसाल नहीं है। अली ने नहजुल बलागा दिया है ना, फातिमा ने एक खुतबा फिदक दे दिया और उसके बाद बता दिया कि जो रसूल ने कहा है अगर फातिमा ना होती तो कोई अली का कुफो ना था, उसकी दलील है। खुतबा फिदक पे तफसीली जिक्र आज नहीं है। इन तमाम चीजों के बाद साथ साथ एक और मकाम घर को जो चलाना था ना, जुल्म अली पे था ना, लेकिन उसका इफेक्ट जनाब सैयदा पे कितना था। बीबी वो लोग जो गदीर में थे उनके घर पे जाके खटका दे के याद दिलाया, दिफाए इमामत जमाने के इमाम की नुसरत। आज हमारे जमाने की औरतों को हमारे बच्चों के लिए यही तैयारी करना है ताकि वो अपने जमाने के इमाम के लिए तैयार रहे, उन्हें सिखाने के उन्हें इंतजार करना है और उस इंतजार में अपने आप को किस तरह तैयार करना है। और यही खवातीन अपने शौहरों की पुष्ट पनाह हो जो तैयार कर रहे हैं अपने आप को अपने जमाने के इमाम के लिए। जाके बीबी ने एक एक को याद दिलाया दस्तक देखे, तुम गदीर में थे भूल गए, तुम्हें याद नहीं है। कितना असर था सैयदा को पता है। एक दिन शहजादी कहती है अबुल हसन मैंने सुना है कि मदीने के लोग अब आपको सलाम नहीं करते। कौन अली है और ये कौन फातिमा है? अभी कुछ दिन नहीं हुए ना रसूल का कफन मैला हो। वही फातिमा जिसका ये मकाम था जिसके दर पर रसूल आके हर रोज सलाम किया करते थे, उसकी ताजीम के लिए उठ के खड़े हो जाते थे, वही अली वही हसन हुसैन। फातिमा कहती है बड़ी हसरत से, या अली मैंने सुना मदीने के वाले मुसलमान बाप को सलाम करना पसंद नहीं करते। बड़ा दर्द भरा जवाब है अली का। अली ने कहा फातिमा अगर यहां तक होता तो ठीक था। अली सलाम करता है लेकिन जवाब देना भी गवारा नहीं करते। इसका असर था ना फातिमा पर, यहां तक के इसीलिए शहजादी कौनैन ने जो अपनी जिंदगी का नमूना पेश किया है उसकी मिसाल नहीं मिलती। ऐसी शरीक हयात हो और उसके बाद शहजादी अमीरुल मोमिनीन को बुला के अपनी वसीयत में अगर ये जुमला कहें, शहजादी ने कहा या अबुल हसन बैठ जाए मैं आपसे वसीयत करना चाहती हूँ। अली ने कहा फातिमा आपको कैसे पता कि अब आपका आखिरी वक्त है? फातिमा ने कहा या अली मैंने बाबा को ख्वाब में देखा है,
बाबा ने कहा है कि फातिमा अब जल्द मुलाकात होगी। ताने किया, अली ने कहा, फरमाया आप क्या कहना चाहते हैं? बड़ा अजीब जुमला कहा शहजादी, भैया अली अगर आपकी इताअत में कोई कोताही रह गई हो, अगर फातिमा ने कोई कमी बाकी रखी हो, तो कयामत में फातिमा का उसकी वजह से सवाल न करना। मौला ज़ारो ख़तार गिरिया करने लगे और कहा, फातिमा तक़वा इलाही की बेहतरीन मिसाल अगर अली देखता है तो सिर्फ तुम्हें देखता है। तुमने जब से अली के घर में आई हो, सिवाय रंज मुसीबत के कुछ और नहीं देखा। अपने बाबा से अली की शिकायत ना करना। शहजादी ने और भी वसीयतें की कि जिन्होंने मुझ पर जुल्म किया है वो मेरी तदफीन में शरीक ना हो, क्योंकि अजीजा ने ईमान जो वाकया पेश आया है उसकी दलील किसी को शरीक ना होना, क्योंकि एक तो वो मकाम है कि जहां लोग ना जानते हैं, एक वो मकाम है कि जानने के बावजूद जरूर। क्या लोगों को याद नहीं था रसूल खुदा ने कहा था कि फातिमा मेरा जिगर का टुकड़ा है, जिसने इससे खुश रखा उसने मुझे खुश रखा, जिसने इसे अजियत पहुंचाई उसने मुझे अजियत पहुंचाई। क्या लोगों को याद नहीं था कि फातिमा का दरवाजा वही दरवाजा है कि जहां मलकुल मौत भी अंदर आने के लिए इजाजत तलब करता है। अभी रसूल को दुनिया से गए हुए कुछ दिन नहीं हुए कि उसी दरवाजे पे मुसलमान आग लकड़ी लेके जमा हो गए और कहा, खल्लू अबल हसन, अबल हसन को हमारे हवाले कर दो वरना हम दरवाजे को आग लगा देंगे। अजीब जुमला कहा शहजादी ने। शहजादी ने कहा, तुम इस घर को जला दोगे जिसमें रसूल के नवासे हसन हुसैन रहते। मुसलमानों का जवाब क्या मिला? यही कि हार रहा करे हम इसे जला देंगे। अजीजा ने ईमान न सिर्फ कहा बल्कि वहां फातिमा दिफाए इमामत बता रही हैं और यहां मुसलमान जुल्म करके बता रहे हैं उसी इस्मत पर। सिर्फ कहा नहीं बल्कि उसी दरवाजे को आग लगाई गई। अगर यहां तक बात होती तो सब्र मुमकिन था, लेकिन वही चलता हुआ दरवाजा, वो बीबी जो दरवाजे के पीछे थी उस पे इतनी जोर से ढकेला गया। एक जुमलों में यूं कहा जाए जैसे एक फूल कोट इस तरह दरवाजे के पीछे इस क्रश कर दिया कि शहजादी ने इसे आबुलंद किया। जनाब मोहसिन की शहादत वाके हुई, गश खा के शहजादी जमीन पर गिरी, इमाम अली के गले में रसन डाली गई, मस्जिद से जाया गया। उस आलम में भी शहजादी ने जब गश्श-ए-फाका हुआ पूछा, फिजा अली कहाँ है? कहा, शहजादी गले में रसन डाल के मस्जिद की तरफ लेके गए। कहा, फिजा जरा मेरी चादर ले आना, मैं अली की हिमायत को जाऊं। अल्लाह अल्लाह, फातिमा की मोहब्बत और दिफाए इमामत शिकस्ता पहलू होने के बावजूद अली की मदद के लिए जा रही है। उठना चाह फातिमा खुद उठ न सकी, फिजा जरा फातिमा को सहारा दे दे। सारे के साथ मस्जिद की तरफ आई और कहा कि अली को छोड़ दो वरना फातिमा बद्दुआ करेगी।
جب اس طرح فاطمہ پر ظلم کیا گیا ہو تو یہ فاطمہ ان سے کس طرح ناراض نہ جائے, جب فاطمہ ناراض نہ جائے ناراض جائے تو اس کے بعد دنیا قیامت تک رضی اللہ کہتے رہے, اللہ اس سے راضی نہیں ہوتا جس سے فاطمہ ناراض جاتی ہیں. یہاں تک کہ وہ موقع آیا کہ آخری دن جناب سیدہ نے اپنے بچوں کے لیے تمام اہتمام کیا, خود کو معطر کیا اور اس کے بعد کہا کہ اسماء میں حجرے میں جا رہی ہوں, خبردار حجرے میں آ کے میرے راز و نیاز میں دخل نہ ہونا جب تک کہ میری تسبیح و تحلیل کی آواز آتی رہے, سمجھنا کہ فاطمہ زندہ ہے, لیکن جب میری آواز بند ہو جائے تو سمجھنا فاطمہ جا چکی ہے, لیکن اتنا خیال رہے فضا میرے بچے اگر گھر میں آ جائے تو انہیں پہلے میری موت کی خبر نہ دینا, انہیں پہلے کھانا کھلانا اور پھر اس کے بعد بتانا. اللہ نے فضا کی بے چینی دروازے کے قریب کھڑی ہے, آواز آتی ہے فضا کو سکون ملتا ہے, کچھ دیر کے بعد آواز بند ہوئی فضا کے آنسو بہنے لگے, فضا سمجھ گئی شہزادی دنیا سے چلی گئی. اتنے میں حسن و حسین آئے تو فضا نے جلدی سے اپنے آنسوں کے طوفان کو روکا, کھانے کا اہتمام کیا اور حسن و حسین سے گزارش کی صاحبزادے پہلے کھانا تیار ہے تناول کر لے. بڑی حسرت سے حسین نے فضا کی طرف دیکھا اور کہا فضا کیا تو نے کبھی دیکھا ہے کہ ہم نے اما کے بغیر کھانا کھایا, کیا تو نے کبھی دیکھا ہے کہ ہم نے اما کے بغیر کبھی کھانا کھایا. فضا کے آنسو کا طوفان تھم نہ سکا, بے اختیار آنسو بہائے اور کہا شہزادے آپ یتیم ہو گئے. حسن حسین نے اپنا اماما پھینکا, بابا کو خبر دی, ارباب اعظم جہاں مصائب امیر المومنین میں علی کی اتنی مظلومیت ہے, وہ علی جنہوں نے اتنی غربت کا موقع گزارا اس غربت میں غم گسار تھی تو صرف فاطمہ تھی. اس عالم میں جہاں مسلمان سلام نہیں کرتے وہاں علی کے لیے غم گسار سوائے فاطمہ کے کوئی اور نہ تھی. اس عالم میں علی نے کس طرح صبر کیا ہوگا اس کا اندازہ نہیں لگا جا سکتا. اس کے باوجود دنیا نے علی کا اس طرح کا سیاہ پھر کبھی نہیں سنا. کیوں؟ کیونکہ علی نے وہ سکھایا ہے کہ صرف خدا سے مناجات میں رویا جاتا ہے. جانتے ہیں نا صاحب کہ امیر المومنین کا صبر کس مقام پہ ہے, لیکن اس کے باوجود مولا کائنات نے ایک ایسا سیاہ بلند کیا کہ چاہنے والے تڑپ گئے. بعد میں سلمان نے بڑے حد و ادب سے پوچھا مولا آپ کو کبھی اس طرح بے اختیار سیا بلند کر کے روتے ہوئے نہیں دیکھا, آخر ایسی کیا بات ہو گئی کہ آپ نے شہزادی کو غسل دیتے ہوئے بے اختیار سیا بلند کیا اور گریا کیا. علی نے پھر سے گریا شروع کیا اور کہا سلمان نہ پوچھو تو بہتر ہے, ارے علی کے لیے یہ برداشت کرنا مشکل ہے کہ رسول کی امانت کو اس طرح دیکھے, فاطمہ کا پہلو شکستہ ہے کس طرح علی برداشت کرے. مولا کائنات نے غسل و کفن کا اہتمام کیا, کفن باندھا گیا اور اس کے بعد کہا کہ اے حسن و حسین اے زینب ام کلثوم آؤ ماں کا آخری دیدار کر لو. زینب ام کلثوم آگے بڑھیں, اپنی ماں کو آخری سلام کیا, امام حسین کی طرف دیکھتے ہیں امیر المومنین, کہتے ہیں بیٹا وقت کا خیال کرو اور ماں کا آخری دیدار کر لو. امام حسین نے بڑی حسرت سے ایک جملہ کہا بابا اماں سے آخری مرتبہ اس طرح ملاقات نہیں ہوگی, بند کفن
तरफ देखा, आंसू भरे हुए आंखों को लेके आसमान की तरफ देखा। हुसैन समझ गए बाबा की मर्जी नहीं है, मशीयत नहीं है। आहिस्ता आहिस्ता माँ के पालती खरीब गए और कहा, माँ जब ईसा अपनी माँ से मिलने के लिए गए थे, मरियम ने अपने दोनों हाथ फैला के ईसा को गले से लगा लिया था। अम्मा इस तरह आखिरी मुलाकात नहीं हो सकती, अगर उस तरह नहीं होगी हुसैन रोने लगेगा। बस ये कहना था फातिमा की कफन टूटे, हाथ बराबर में लाल हुसैन फातिमा की आगोश। بہترین دعا کا وقت وہ ہوتا ہے جب مصائب کے آنسو بہائے ہیں، اور ان مصائب میں بھی بہترین توسل وہ ہے جب فاطمہ کے شکستہ پہلو کا واسطہ دیا جائے۔ آئے ہماری دعاؤں میں اولین دعا یہی کرتے ہیں کہ پروردگار شکستہ پہلو زہرا کا واسطہ، مصائب شہزادی کونین کا واسطہ، امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما۔ پروردگار امام کے ہم غم کو برطرف فرما، امام کے ظہور کی یہ زمین کو ہموار فرما۔ بار الہ ہمارے امام کو ہم سے راضی و خوشنود فرما۔ پروردگار ہماری دعاؤں کو، ہماری عبادتوں کو اس کے قریب و قبول فرما۔ بار الہ ہمارے بچوں کو امتیازی کامیابی عطا فرما۔ تمام حاضرین اور تمام مومنین کے دلی ہوائے جو مقاصد کو پورا فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی فرما، جو مشتاق ہیں جو زیارت ہیں مشرف فرما، جو بے روزگار ہیں روزگار سے لگا دے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ جس کسی نے دعاؤں کی گزارش کی ہے پروردگارا ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما۔ جہاں جہاں مومن پریشان ہیں ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما۔ دشمنان اسلام دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرما، مقامات مقدسہ کا تحفظ فرما، ہمیں مولا کے ناصر و غلام میں شمار فرما۔ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ سے تمام مومن مومنات بالخصوص حاضرین کے مد میں کی یاد فرما۔ بات ہی کہتی چلی گئی ہے،
काबा से नम की मुझे वो इंतहा हुई है। पढ़ते जो दिन पे रात सा तारीख होता दिन, तलवार गम कलेज पर बाबा मेरे चली है। या सैयदा या सैयदा या सैयदा, वो घर जहाँ पे मौत भी इजाजत तलब हुई है, उस दर को आज आपकी उम्मत लगा रही है। मोहसिन शहीद हो गया बाबा गजब हुआ, बाबा तुम्हारी फातिमा चकरा के गिर पड़ी है। या सैयदा या आई थी, आंखों में अश्क लब पे बस ये दुहाई थी। कहती थी मेरे लाल है मेरे तशना लब हुसैन, तू ही तो मुझ गरीब की सारी कमाई थी। या सैयदा या सैयदा या सैयदा। इस मान साथ शाम का पैदल सफर किया है, ज़ैनब को राहे शाम ने वो हौसला दिया है। रो कर पुकारी साथ है ज़ैनब ये तेरी माँ, तू बेरदा नहीं है ये ज़हरा का सर खुदा है। या सैयदा या हुसैन। तेरी ज़हरा को ज़माने ने सताया बाबा, तेरी ज़हरा को ज़माने ने सताया बाबा, तेरी ज़हरा को ज़माने ने सताया बाबा, तेरी ज़हरा को ज़माने ज़माने ने सताया बाबा, तेरी दया को ज़माने ने सताया बाबा, तेरे फरमान को लोगों ने बुलाया बाबा, तेरे फरमान को लोगों ने बुलाया बाबा, तेरी दया को ज़माने सताया बाबा, तेरे फरमान को लोगों ने बुलाया बाबा, तेरे फरमान को लोगों ने बुलाया बाबा, तेरी दया को ज़माने सताया बाबा, तेरी दया को ज़माने सताया बाबा, है बाद तेरे नदिया चैन से रहने मुझको, बाद तेरे नदिया चैन से रहने मुझको, जो सितम मैंने सहे कैसे सुनाऊं तुझको, जो सितम मैंने सहे कैसे सुनाऊं तुझको, नदिया भी मुझे दर भी गराया बाबा, तेरी दया को ज़माने सताया बाबा, तेरी दया को ज़माने
प्यार की रुदाद सनाओ कैसे तुमको दरबार।